साथ है मेरा छोटा भाई, जो कि बड़ा लग रहा है देखने में, राहुल। तो राहुल भाई, आज हम लोग क्यों आए हैं यहाँ पे? हम अपना कंप्यूटर बिल्ड करेंगे। एग्जैक्टली जो कि किस प्रोसेसर में बनने जा रहा है? Ryzen 7 3700X। और कंप्यूटर मार्केट की क्या हाल चल रही है? कंप्यूटर मार्केट में जो ग्राफिक कार्ड एकदम हाई पे पहुंचा हुआ है, तो बड़ा धीरे धीरे करके सामान मंगाया मैंने। इन्होंने बताया था कि जो सस्ता हो वही मंगाते जाओ, तो जनवरी से मंगा रहा हूँ। आज जाके मेरा सारा सामान ये कंप्लीट हुआ है। एक बार जरा आप बता दो कि आप किस पूरे बिल्ड पे आप क्या क्या बना रहे हो। इस पे Ryzen 7 3700X प्रोसेसर लगना है और स्टील लीजेंड B450M एसरॉक का मदरबोर्ड है, और ये क्रूशल की NVMe है, 500 GB हार्ड डिस्क है, और ये ग्राफिक कार्ड है। फिलहाल तो सस्ता सा ही ले लिया क्योंकि बहुत महंगा था, तो डिस्प्ले चाहिए थी सिर्फ। तो ये GT 730 GeForce का ये DDR5 2 GB का ग्राफिक कार्ड है, और ये कॉस्मिक बाइट का मैकेनिकल कीबोर्ड भी खरीद लिया अभी से। ये एक भैया ने वीडियो डाला था ना, उसमें बोला था मेरा एक दोस्त है जिसका अभी तो बिल्ड पूरा नहीं हुआ, वही मैं ही हूँ। हाँ, मैं ही हूँ वो। बाय द वे आप लोगों को बता देता हूँ, जब इस कीबोर्ड को मैंने ही लिया था और मैंने बोला था मेरे एक दोस्त का बिल्ड पूरा नहीं हुआ है और उसने ये कीबोर्ड ले लिया है, तो राहुल भाई ने पहले ही ले लिया है। मैं ही हूँ वो। और ये BP वैल्यू पावर प्लस, ये एनटेक की है, और ये 80 प्लस है, और ये शायद ये 3 साल की वारंटी के साथ मिली है। ये मैंने Amazon से मंगाई थी। और ये बिल्ली भी आ गई राहुल भाई की बिल्ली। और ये ट्राइडेंट G स्किल की मेरी 3200 मेगाहर्ट्ज की, ये 16 GB की रैम है, ये मैंने Amazon से मंगाई थी। अच्छा, एक चीज मैं बता देता हूँ कि ये 32 मेगाहर्ट्ज की है, 16 GB की है, लेकिन ये सिंगल स्टिक इसलिए लिए ताकि हम लोग एक्सपेंड कर सके अप टू 64 GB तक। और ये छोटा सा एक मैंने वाईफाई भी मंगा लिया है क्योंकि एथरनेट केबल छोटा है, तो ये लगा लूंगा। और ये हमारा प्रोसेसर, तो ये मैंने TPS टेक्नोलॉजी से लिया है। भाई ने एक चीज मैं बता दे रहा हूँ, मेरे पास Ryzen 7 था तो कहते हैं नहीं भैया, अगर आपके पास 7 है तो मैं 5 नहीं लूंगा, मैं भी 7 ही लूंगा। और ऐसा बोल के सिद्धार्थ भी थोड़ा चौंक गया था कि मैं 5 लेके सही कर रहा हूँ क्या। मैं भी 7 और ये एनटेक की NX 600 जो मेरे पास कैबिनेट है, और वही भाई ने भी कैबिनेट ले ली है। ये मुझे पड़ी थी 4280 रुपए की। और ये सारे प्रोडक्ट की एक बार रेट भी बता देते हैं हम। ये कितने का पड़ा Ryzen 7? ये पड़ा है 27,150 रुपए का। बहुत बढ़िया पड़ गया। 28,000 की कीमत होनी चाहिए कायदे में। और ये पड़ी थी शायद 3600 की या 4300 की पड़ी थी। हाँ, मतलब ये 4000 की रेंज में पड़ गई थी। और ये पड़ा है 7,900 रुपए का। भाई बहुत बढ़िया। B450 लेजेंड, ये सिद्धार्थ ने बाय द वे रिकमेंड किया, थैंक्स टू सिद्धार्थ। और ये पड़ी है मुझे 7,700 रुपए की। बाय द वे थोड़ी महंगी ले ली मैंने क्योंकि लग रहा था रेट नीचे, लेकिन अभी 5000 की आसपास की मिल रही है, तो होप फॉर द बेस्ट कि शायद ये भी अभी फिर से ले लो तो डुअल चैनल पे चल जाएगी ये। और ये मुझे पड़ा है 4,150 रुपए का। कार्ड हमें अपग्रेड करना है, मोस्ट प्रोबेबली हम अपग्रेड करेंगे 3070 आई गेस, 3060 जो भी रहेगा, या 3060 Ti। अब बहुत हो गई बात, सीधे करते हैं बिल्ड। देख सकते हैं आप लोग कितनी भारी, इसका वजन बहुत ज़्यादा भारी है, और कॉपर की वायरिंग यहीं से दिख रही है। एनटेक की यही सबसे बढ़िया बात लगती है मुझे।
क्या वो करंट आ रहा है। नहीं हो रहा। ऑफ करो, ऑफ करो, ऑन करो। ओ भाई साहब, प्रिया ऑन हो गया भाई, पहली बार में ऑन हुआ भाई। प्रिया, डिस्प्ले ऑन है ना? हाँ डिस्प्ले ऑन है। अब आई कुछ हुआ था। भाई आ गया भाई, डिस्प्ले भी आ गया, पहली बार में आया है भाई। हाथ बुलाओ भाई। कितने घंटे हो चुके हैं हम लोग को बनाते हुए? 7:30 बजे आए थे आप। 7:30 पे आया था। कितना बज रहा है अभी? अभी 9:30 बज रहा है। 2 घंटे में हमने कंप्यूटर बना लिया क्या है। एक्टिंग कर रहे हैं? वाह क्या एक्टिंग कर रहा है। प्रिया, और प्रिया! ये सारा सामान पड़ा हुआ प्रिया, है, आगे देख तो ले। और ये सब पड़ा हुआ है। तो फाइनली मुबारक हो राहुल भाई, क्या आपका सेटअप पूरा हो गया। तो कुल मिला के सेटअप कंप्लीट हो चुका है, सारे सॉफ्टवेयर भी डल चुके हैं। एस रॉक का सॉफ्टवेयर कुछ दिक्कत कर रहा है, जो कि हम लोग देख लेंगे बाद में। बाद में देखेंगे। वाह तो- क्या एक्टिंग कर रहे हैं। वाह क्या एक्टिंग कर रहा है। तो कुल मिला के मिलते हैं अगले वीडियो में, और लाइक शेयर सब्सक्राइब। ओके बाय। सबसे ज्यादा फुकती है मेरी इसी काम में। बैठ गया। एक बार में बैठ गया भाई। अपने आप में लगाया तो बहुत आपके हाथ कांप रहे थे। मेरे अभी भी कहाँ पर है? कौन है? हाँ हो गया। अच्छा कंप्यूटर हो गया तैयार। हाँ जी हो गया। नहीं तो देख लो, ये सबसे ज्यादा खुश तो ये है, सबसे ज्यादा। बिल्कुल जैसे आपका लगा हुआ कहीं वही, मतलब कोई पहचान ना पाया कि मेरा सीपीयू है कि आपका सीपीयू है।